अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज मैं लेकर आई हूँ रमज़ान स्पेशल रेसिपी क्रिस्पी चिकन ब्रेड पॉकेट्स। तो चलिए इसको बनाना शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले एक बाउल में एक अंडा डाल देंगे और इसके साथ इसमें आधा कप दूध डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें एक कप मैदा शामिल कर देंगे। मैदा थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। इसी के साथ अब इसमें हम आधा कप पानी ऐड कर देंगे और इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब एक पैन में 2 टेबलस्पून घी डाल देंगे और इसमें हाफ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे। जैसे ही ज़ीरा ब्राउन हो जाए इसमें बॉयल्ड श्रेडेड चिकन डाल देंगे। थोड़ी सी बंद गोभी काट कर डाल देंगे और आधी शिमला मिर्च काट कर डाल देंगे। इसी के साथ इसमें कुछ स्पाइसेस डालेंगे। हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून चिकन पाउडर, 2 से 3 हरी मिर्चें काट कर डाल देंगे। फ्रेश हरा धनिया काट कर डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। विनीगर सॉस 1 टेबलस्पून, सोया सॉस 1 टेबलस्पून और चिली सॉस तकरीबन 2 टेबलस्पून डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ इसमें 2 से 3 चम्मच केचप के और 2 से 3 चम्मच मायोनीज के भी डाल देंगे। 5 से 10 मिनट में स्टफिंग तैयार हो चुकी है। अब हम ब्रेड के किनारों को अच्छी तरह से काट लेंगे। किनारे कट करने के बाद अब ब्रेड के पीसेस के ऊपर स्टफिंग अच्छी तरह से कर देंगे। अब एक पैन में ऑयल डालकर इसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए अब ब्रेड को जो मैदे की स्लरी सी बनाई है उसमें डालकर ब्रेड क्रम्ब लगाकर अब इसको फ्राई कर लेना है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही जूसी क्रिस्पी सी बनकर तैयार हुई हैं ब्रेड पॉकेट्स। आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ज़रूर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।